अपने जनपद से जुड़ी हर खबर को देखने के लिए इंडिया लाइव न्यूज़ को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए। नमस्कार, इंडिया लाइव न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ फबीहा अंसारी। उत्तर प्रदेश के जनपद फिरोजाबाद के थाना उत्तर क्षेत्र गांव ककरऊ में बीती रात को आई तेज आंधी व बारिश के चलते गिरी दीवार गिरने से एक ही परिवार के माता पिता सहित 3 बच्चे दीवार गिरने से घायल हो गए। यह हादसा होते देख परिवार में चीख पुकार मच गई। यह सब सुनकर आस पड़ोस के लोगों द्वारा सभी घायलों को निकाला गया। हादसा होने के बाद सभी लोग बुरी तरह भयभीत हो गए व मकान स्वामी द्वारा बताया गया कि हादसा इतना भयंकर था कि यह तो ऊपर वाले का रहम था, जिससे कोई जान माल की हानि नहीं हुई व पड़ोसियों की मदद से सभी को सुरक्षित निकाल लिया गया। देखिए इंडिया लाइव न्यूज से संवाददाता करण कुमार की रिपोर्ट। नाम क्या तुम्हारा? बाउद्दीन। क्या हुआ था ये रात में आंधी आई थी तो दीवार पलट गई। दीवार पलटने में पट्टियाँ टूट गई और बच्चे दब गए सब। कितने बच्चे का तबीयत है? 3 बच्चे दबे थे।